अस्सलाम वालेकुम। एम्स टेक्निकल मैन इंस्टीट्यूट में आपका स्वागत है। एम्स टेक्निकल इंस्टीट्यूट जो लैंड सर्वेयर, जीआईएस, डीजीपीएस, टोटल स्टेशन, ऑटो लेबल, ऑटो कैड, सिविल 3D के लिए स्पेशल इंस्टीट्यूट है, जहां पर लैंड सर्वेयर का कोर्स कराकर देश विदेशों में नौकरी भी कराया जाता है। और ये इंस्टीट्यूट पिछले 20 साल से चल रहा है, जहां हज़ारों हज़ार स्टूडेंट हमारे ऑल ओवर वर्ल्ड में जॉब कर रहे हैं। तो आप भी एक बार एम्स टेक्निकल में आएँ, डेमो क्लास करें और फिर ऑल क्लास कर देश विदेश में नौकरी पाएँ। एम्स टेक्निकल इंस्टीट्यूट जो जमशेदपुर में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम।